एक बार का किस्सा है। एक छोटा सा खरगोश रोज सुबह फूल तोड़ने जंगल जाता था। एक दिन उसने देखा एक सूखी बेल पर एक टूटा हुआ घोंसला पड़ा है जिसमें एक चिड़िया का बच्चा गिरा हुआ था। खरगोश ने उसे उठाया, अपने बिल में जगह दी और खाना खिलाया। कुछ दिनों में चिड़िया का बच्चा उड़ने लगा। जब खरगोश पर एक लोमड़ी ने हमला किया, वही चिड़िया अपने दोस्तों के साथ आई और लोमड़ी को भगा दिया। खरगोश मुस्कुराया, नेकी कभी व्यर्थ नहीं जाती।